हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की जो टॉपिक होने वाला है बहुत इंपॉर्टेंट वाला फ्रेंड्स। और अक्सर इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, रेलवे, एसएससी, जीडी, ग्रुप डी में पूछ जाता है, अक्सर पूछा जाता है फ्रेंड्स। तो चलिए लास्ट तक बना रहिए फ्रेंड्स, जरूर कुछ आप लोग को सीख मिलेगा। बजट पूर्व आर्थिक समीक्षा कहाँ पेश किया जाता है फ्रेंड्स? लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर आपका हो जाएगा ए। ठीक है फ्रेंड्स, ये ठीक है फ्रेंड्स। बजट पूर्व आर्थिक समीक्षा कहाँ पेश किया जाता है? तो फ्रेंड्स, आप लोग टिक मार दीजिएगा लोकसभा में। ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लैक हिल, ब्लू हिल तथा ग्रीन हिल नामक पहाड़ियों का पहाड़ियों का कहाँ स्थित है? ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इंडोनेशिया, अमेरिका। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर आपका हो जाएगा डी। ठीक है, ब्लैक हिल, ब्लू हिल तथा ग्रीन हिल पहाड़ियाँ स्थित है अमेरिका में। ठीक है फ्रेंड्स। पृथ्वी के अंदर पिघला पदार्थ क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा बी, मेम्मा। ठीक है फ्रेंड्स, मेम्मा। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ग रहित समाज की संकल्पना किसने की थी? लेमार्क, अरस्तु, कार्ल मार्क्स, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, कार्ल मार्क्स। ठीक है फ्रेंड्स। नौसेना के विद्रोह के प्रमुख नेता कौन थे? रहमत अली, महात्मा गांधी, एम.एस. खान, सरताज अली। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर आपका हो जाएगा सी। ठीक है फ्रेंड्स, एम.एस. खान। नौसेना का विद्रोह का प्रमुख जो नेता था वो एम.एस. खान था। ठीक है फ्रेंड्स। प्रोटीन, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम किसके तीन समस्थानिक है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर आपका हो जाएगा बी, हाइड्रोजन। ठीक है फ्रेंड्स, आंसर नंबर बी। ठीक है फ्रेंड्स, हाइड्रोजन। रंजीत सिंह संरक्षिका का नाम क्या था? रंजीत सिंह संरक्षिका का नाम क्या था? तो फ्रेंड्स, इसका नाम था सदाकौर। ठीक है फ्रेंड्स, सदाकौर। ठीक है फ्रेंड्स। भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा आपका ये डी। ठीक है फ्रेंड्स, अनुच्छेद 63। भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो फ्रेंड्स, जिस इस टाइप का क्वेश्चन आएगा 63 मार दीजिए। ठीक है आंसर, अनुच्छेद 63। ठीक है फ्रेंड्स। संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपाधियों की अंत की घोषणा करता है? तो फ्रेंड्स, ये इस टाइप के सवाल एनी टाइम पूछ जाते हैं, एनी टाइम अक्सर पूछ ही देते हैं, एक ना एक पूछ देते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर आपका हो जाएगा ए, अनुच्छेद 18। ठीक है फ्रेंड्स, अनुच्छेद ए। गैस वेल्डिंग में कौन सा गैस प्रयोग होता है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर हो जाएगा आपका दोनों। ठीक है, ये बी। ठीक है फ्रेंड्स, ऑक्सीजन, एसिटिलीन। ठीक है फ्रेंड्स, ये दोनों उपयोग होता है। रांची नगर किस पठार पर स्थित है? जो फ्रेंड्स, जो झारखंड से होंगे वो तो समझ गए होंगे आंसर कौन सा होगा, जो बाहर स्टेट का होगा वो तो नहीं जानते होंगे। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर आपका हो जाएगा बी। ठीक है, छोटा नागपुर से, छोटा नागपुर पठार से संबंधित है रांची। ठीक है, पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिनार वन्य जीव विहार कहाँ अवस्थित है? कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, हरियाणा। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर आपका हो जाएगा बी, केरल में स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स। इकोनॉमी हिस्ट्री ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स, इसका जो लेखक है हिस्ट्री ऑफ इंडिया के लेखक इकोनॉमी, तो फ्रेंड्स, इसका आंसर आपका हो जाएगा बी। ठीक है, आर.सी. दत्ता।
इकोनॉमी हिस्ट्री का लेखक है फ्रेंड्स। ये लेखक के बारे में बहुत बार पूछ चुके हैं, ठीक है फ्रेंड्स। लेखक भी इम्पोर्टेंट सवाल है, किसी भी लेखक का पूछ सकता है। खेल से, लेखक से, ये सब अधिकतर पूछ जाते हैं। मोमबत्ती का दहन किस अभिक्रिया का उदाहरण है? ऊष्माक्षेपी, ऊष्मक्षेपी, ऊष्मा संरक्षण, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा ऊष्मक्षेपी, ठीक है फ्रेंड्स, आंसर नंबर बी। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्गीकीकी का जनक किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा लिनियम, ठीक है फ्रेंड्स, आंसर नंबर सी। महिला समृद्धि योजना किस वर्ष आरंभ की गई? 1993, 1985, 1995, 1999। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा फ्रेंड्स इसका आंसर नंबर ए, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, लॉर्ड वेलेस्ली के साथ सबसे पहले सहायक संधि किस राज्य ने की थी? अहमदाबाद, हैदराबाद, गोवा, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा बी, हैदराबाद। लॉर्ड वेलेस्ली के साथ सबसे पहले सहायक किस राज्य ने किया था? तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा हैदराबाद, ठीक है फ्रेंड्स, इसका आंसर बी, हैदराबाद। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, गंधार शैली का संबंध किससे है? मूर्तिकला, चित्रकला, मधुबनी, पेंटिंग। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा ए, ठीक है फ्रेंड्स, मूर्तिकला से। गंधार शैली का संबंध किससे है? तो मूर्तिकला से फ्रेंड्स। जहाँ भी देखिएगा इस टाइप के क्वेश्चन मूर्तिकला सही कर दीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना भारत में किस वर्ष लागू की गई? तो फ्रेंड्स 2010, 2013, 2006, 1999, सॉरी फ्रेंड्स, उसके इसका आंसर फ्रेंड्स आपका हो जाएगा 2013 फ्रेंड्स, इसका आंसर 2013। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना भारत में किस वर्ष लागू की गई? तो फ्रेंड्स 2013 में। जहां देखिएगा आंसर कर दीजिए, ठीक है फ्रेंड्स, 2013। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है फ्रेंड्स? 4 वर्ष, 6 वर्ष, 8 वर्ष, 10 वर्ष। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा बी, ठीक है फ्रेंड्स। इस टाइप के जहाँ सवाल देखिएगा 6 वर्ष फटाफट मार दीजिएगा सही, ठीक है फ्रेंड्स। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष का चुनाव कितने वर्ष के लिए होता है? तो 6 वर्ष, ठीक है फ्रेंड्स। बिलियर्ड्स खेल का जन्मदाता देश किसे कहा जाता है? इटली, जर्मनी, जापान, फ्रांस। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा, बहुत लोग जानते होंगे इसका आंसर, लेकिन बता देता हूँ इसका आंसर डी, ठीक है फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। बिलियर्ड्स खेल का जन्मदाता देश किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स ये फ्रांस में ये खेल सबसे पहले स्टार्ट हुआ था फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोलो खेल का जन्मदाता देश किसे माना जाता है? तो फ्रेंड्स भारत, पाकिस्तान, फ्रांस, जर्मनी। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा भारत में। तो ये मेरे देश से स्टार्ट हुआ था फ्रेंड्स, ये पोलो खेल, ठीक है फ्रेंड्स। ये पोलो खेल का स्टार्ट ये मेरे देश से पहले स्टार्ट हुआ था फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, भारतीय संविधान के सी नागरिकता प्रदान करता है, एकल, दोहरी या वैधानिक? तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपका भी हो जाएगा ए, ठीक है फ्रेंड्स, ये हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए, मैं इसी टाइप का वीडियो लाते रहता हूँ एनी टाइम फ्रेंड्स। जब तक मैं सबसे पहले वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास पहुँच सकेगा। जल्दी से फ्रेंड्स सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा दीजिए ताकि फ्रेंड्स आप तक सबसे पहले पहुंच सके। ओके फ्रेंड्स।